गाइस ये लूडो का डाइस है, आपको बताना है ये कौन से नंबर के क्लास में है। साथ में आपको हमारे पेज को फॉलो करना है, 10 लोगों को शेयर करना है और कमेंट में बताना है कि ये कौन से क्लास में है। जो भी ये सही नंबर बताएगा उसको मिलने वाला है बोट कंपनी का ओरिजिनल हेडफोन, जिसकी कीमत है 2500 रुपया। और हमारे पास कल के स्टॉक में आईफोन 14 प्लस के 3 फोन आ चुके हैं, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस होने वाला है मात्र 37,000 रुपया। और इंक्वायरी के लिए आपको हमारे दिए हुए नंबर पर फोन करना है या तो शॉप पे विजिट करना है। थैंक यू।